अस्सलाम दोस्तों, मैं वसीम से हमारे यूट्यूब चैनल जो वसीम अल्ताफ़ शुरू करने आज की वीडियो। तकरीबन टाइम है 11:30। गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा है। चंगे बड़े जाड़े थे कि अपना मोटरसाइकिल सर्विस करना करवाया हुआ मोटरसाइकिल सर्विस करवाने मेरे घर के नाल सर्विस पंप है मोती है मोटरसाइकिल सर्विस करवाना इतना शोर ही मैं रोड के नाल चला इतना काफ़ी ज़्यादा रश क्या ना मोटरसाइकिल जो मेरा सर्विस थी यहाँ पे। गर्मी काफ़ी ज़्यादा ईद के 3 जड़े जड़े गुजर चुके ना इतने चौथा ॾींहुं है। गर्मी बहुत ही ज़्यादा है, हादसा भी बहुत ज़्यादा था लेकिन असें कर रहा है क्यों बाहर ही है क्या भी मोटरसाइकिल लाजमी सर्विस कराना क्योंकि चंगे बड़े जाड़े थे सर्विस करना करवाया थे पीछे सर्विस पंप सामने मोटरसाइकिल सर्विस कराना अपन काम ज़बरदस्त मोटरसाइकिल सर्विस करना क्योंकि इनका पानी मीठा है और सफाई चंगी कर मैंने नहर के नाल बोर थे पी जाकर पानी मेरा मीठा होगा। नाल होटल है चाय का ज़बरदस्त चाय होंगी भी माशाल्लाह यासिन टी स्टॉल इस तरह से सहूलियात हर चीज़ दी है मतलब चलो ना किसी का मतलब अगर बंदे को दाने जो आटा बनाना हुआ तो मतलब चक्की शहर में जाना पौधा हूँ वक्त के लिहाज नाल हर चीज़ की सहूलियत मिलती होंगी है। मोटरसाइकिल सर्विस कराना होंगे सब शहर में जाना पौधा हूँ सहूलियत घर के नाल बिल्कुल 5 मिनट के सफ़र तक बंदे ज़्यादातर इतने ही सर्विस करवाने मोटरसाइकिल नवे तो मेरे थी जेरे नवे दुकान बढ़ते कम काफ़ी ज़्यादा गर्मी है। मैं छां दिन देता लो तो खड़ा मतलब लेकिन बड़ा भी गर्मी महसूस ही नहीं की। सर्विस पंप काफ़ी ज़्यादा चलते एक तो ज़मीन इन्हें अपनी है सारा कुछ मतलब अगर रोज़गार इन्हें बैठे मिले अगर डेली के 3-4 ट्रैक्टर आवेंगे मलाई 2025 थी मिले बंदा कोई भी काम करे अगर उन काम एक्सपॉल्ट थी तो हर बच्चा थी अगर दिल मतलब अगर काम दिलचस्पी ना करे तो बड़ा फ़ायदा काम हूँ ज़मीन गिरे रोड नल पैन मतलब काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं वक्त के लिहाज नाल ये ग्रीनरी ज़बरदस्त है माहौल सर सब्ज सर्विस चलाते मेरे टाइम ही क्या नहीं इतना क्योंकि बंदा कला है धो सकता नहीं बंदा तो यार मेरा डाला धोना डाले को वापस देना कला बंदा होने की वजह के मैं ट्रैक्टर नहीं धोना मतलब ना डाला धोना क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा है डाले वाले बाकी वापस में लेकिन बुला धोना पे बस वहाँ यार मैं काफ़ी मंजर करके हैं सारा बाइक तो बीच के बस इन्हें कौन खुश्क थी सीधे टाकी लग सी बाइक सही खुश्क थी सीधे पीछे टाकी बरसें वापस घर में
इवें में